ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم فكهنا في الدين. رب زدني علما. اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا. آمين ثم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج سے عربی گرامر کے حوالے سے میں آپ کو انتہائی مختصر کچھ کلپس دوں گی تاکہ آپ کو بہت ہی ایک آسان اور ایک بہت ہی سمپل طریقے سے عربک گرامر کا ایک بیسک سا کانسیپٹ جو ہے وہ سمجھ آ جائے. اور ہم بہت ڈیٹیل میں بات نہیں کریں گے, اور وہ انشاءاللہ جو الگ سے ہمارے صرف و نحو کے اور عربی گرامر کے کورسز ہیں ان میں سے کچھ آپ میں سے جو انٹرسٹڈ ہیں اس کو جوائن کر سکتے ہیں, لیکن دیز آر گوئنگ ٹو بی ویری بریف اینڈ ویری کنسائز سیشنز جس کے ساتھ آپ کو بیسک سا ایک تعارف عربک گرامر کا آئے, اور پھر اس کو ریلیٹ کر کے آپ کو جو قرآن کا ٹرانسلیشن ہے وہ سمجھنا, اور روٹ ورڈز کو گرامر کے ساتھ ریلیٹ کر کے جو قرآن کی آیات ہیں ان کے معنی اور ان کے ترجمے اور مفہوم کو سمجھنا آسان ہو جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کا بیٹھنا قبول فرمائے اور سب کے لیے آسانی فرمائے. ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. ربی ادخل لی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. عربی گرامر میں جیسے ہم دیکھیں گے سب سے پہلی بات کہ الفاظ اور ورڈز مختلف قسموں کے ہیں, چاہے آپ اردو کی بات کریں, انگلش کی بات کریں, عربی کی بات کریں, تو اس میں اسم جسے ہم ناؤن کہتے ہیں, فیل ڈوئنگ ورڈز جسے ہم ورب کہتے ہیں جس میں کسی چیز کے کام کے کرنے کا تذکرہ ہو, اور پھر حرف جیسے کنجنکشنز ہیں, پریپوزیشنز ہیں, وہ چھوٹے حروف جو اسم اور فعل کو ملا کر جملہ بناتے ہیں اور ایک سینس بن جاتی ہے اسم اور فعل کے ملنے کے بعد یہ حرف ہیں. تو یہ تین قسم کے ورڈز بنیادی طور پر ہم اس میں ان کی بات کریں گے. آج میں بیسیکلی اسم کے حوالے سے بات کروں گی, اور اسم کی مختلف قسمیں اور اس کی مختلف حالتوں پر ہم ایک بیسک سا تعارف جو ہے وہ دیکھیں گے. اسم کی قسمیں اگر ہم عربی گرامر میں دیکھیں تو اسم نکرہ کسی عام چیز, کسی عام شخص, کسی عام جگہ کا نام ہے جسے ہم انگلش میں کامن ناؤن بھی کہتے ہیں. اردو میں بھی ہمارا اسم نکرہ کا تعارف ہے, جیسے ہم کہتے ہیں کہ ایک کتاب ہے, دروازہ ہے, کوئی شہر ہے, تو اسی طرح عربی زبان میں بھی اسم نکرہ کسی عام سی چیز یا جگہ یا شخص کا نام ہے, جیسے کتابن, دروازے کو بابن, گدے کو حمارن, تو یہ سب کیا ہے, یہ اسم نکرہ ہے. اس کے بعد دوسری اسم کی قسم اسم معرفہ, اور یہ وہ ہے جو پراپر ناؤن ہے, کسی خاص چیز یا جگہ کا ایک پراپر لفظ جو استعمال کیا جاتا ہے, جیسے کسی شہر کا نام, کسی ملک کا نام, اور ایک خاص چیز د کر کے جو استعمال کی جاتی ہے وہ اسم معرفہ ہے. مثلاً اگر ہم دیکھیں تو شہر کو بلدتن کہتے ہیں, لیکن اگر وہ ایک خاص شہر ہو جائے جس کی بات ہو رہی ہے تو وہ البلدتن بن جاتے ہیں. میں آگے چل کے ابھی آج ہی آپ کو نکرہ اور معرفہ کا فرق بتاتی ہوں. اور کوئی خاص کتاب ہو جائے تو وہ الکتاب بن جاتی ہے. تو خاص اسم جس کی بات ہو رہی ہے اس کو پراپر ناؤن کو اسم معرفہ کہتے ہیں. تیسرے قسم کا اسم صفت ہے. اسم صفت اس اسم کو کہتے ہیں جو کسی اسم یا کسی ناؤن کی صفات, اس کی کریکٹرسٹکس, اس کی ٹریڈز, اس کی خصوصیتوں کو ہائی لائٹ کرتا ہے. جیسے انگلش زبان میں ہمارا ایڈجیکٹیو ہوتا ہے جو ناؤن کی کوالٹیز کو ایکسپلین کرتا ہے, تو یہ اسم صفت ہے. جیسے ہم دیکھیں کہ ہم انگلش میں بولتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ ا بلیک ہارس,
a fat hen, बड़ा पहाड़, छोटी किताब. तो ये सब क्या है? वो ब्लैक जो है वो हॉर्स की सिफात को बयान करता है, वो एडजेक्टिव है. फैट हेन की सिफात को एक्सप्लेन करता है, वो एडजेक्टिव है. बड़ा पहाड़, छोटी किताब, ये बड़ा और छोटा क्या है, ये भी एडजेक्टिव्स हैं. तो इसी तरह कुरान में भी हमें इस्म सिफ्त जो है वो नजर आएगा. जैसे हम पढ़ते हैं अल कुरानिल करीम, कि ये कुरान कैसा है, बड़ा करीम है, इज्जत वाला है. कुरानिल मजीद. इसी तरह आयात बय्यिनात, कुरान की आयात कैसे हैं, बय्यिनात है, क्लियर कट, दो टोक. ये मैं कुछ मिसालें दे रही हूँ, इंशाल्लाह आगे चल के हम इसकी वजाहत से बात करते रहेंगे. फिर उसके बाद अगले किस्म का इस्म है इस्म जमीर. ये प्रोनाउंस हैं जो इस्म की जगह वर्ड इस्तेमाल होता है. मसलन आप अगर देखें तो हम कहते हैं कि आई सॉ अ बॉय, हिज नेम इज अहमद, ही वॉज स्टैंडिंग, His sister is Asiya. तो हर दफा a boy की जगह he, his इस्तेमाल हो रहा है. इसी तरह उर्दू में भी इस्म ज़मीर होते हैं जो they, their, me, mine, ये सब us, we, ये सब क्या है, ये इस्म ज़मीर है. तो अरबी जबान में भी बिल्कुल इसी तरह इस्म ज़मीर है. और इस पर भी इंशाल्लाह वजाहत से मैं आगे बात करूंगी. जैसे हम कहेंगे किताबुहा, कि उस लड़की की किताब, किताब ही उस लड़के की किताब, किताब कुम तुम सब की किताब, किताब काफर का आ गया तो तू एक मुजक्कर हो गया. तो ये सब हा ही कुम का ये सब क्या है, ये इस्म ज़मीर है जो एक नाउन की तरफ पॉइंट करते हैं और ये प्रोनाउंस है. इसी तरह फिर अगले किस्म का इस्म जो है वो इस्म मौसूला है. ये रिलेटिव प्रोनाउंस है, इन पर भी इंशाल्लाह आगे चल के बात करूंगी. इस्म इशारा, ये पॉइंटिंग वर्ड्स हैं, जैसे हम इंग्लिश में कहते हैं ना दिस दैट दीज दोज, ये वो उर्दू में कहते हैं. तो इसी तरह अरबी जबान में इस्म इशारा है, हादा दालिका तिलका उलाइका हा उलाए, ये पॉइंटिंग वर्ड्स है, जालिकल किताबू, तो वो ये पॉइंटिंग वर्ड्स हैं, इनको हम इस्म इशारा कहते हैं. दोहरा लीजिए, इस्म कितने किस्मों के अरबी में, इस्म नकिरा, इस्म मारिफा, इस्म सिफ्त. मेरे साथ साथ अपने दिल में दोहराए, जबान से भी बोलिए, फिर से शुरू करें, इस्म नकिरा, इस्म मारिफा, इस्म सिफ्त, इस्म जमीर, इस्म मौसूला और इस्म इशारा. इस्म की कुछ अलामतें, इस्म मार्फ और नकरा की पहचान के हवाले से, कि हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा इस्म जब आ रहा है तो वो मार्फा है और कौन सा नकरा है. इस्म मार्फा की अलामत के उसके शुरू में जब अलिफ और लाम लिख दिया जाए तो फिर वो इस्म मार्फा एक प्रॉपर एक खास इस्म बन जाता है. जैसे अल किताबू, खास किताब, अर रसूलू, एक खास रसूल, अद्दुनिया, ये दुनिया, यहाँ की खास दुनिया, अल आखिरा, अश्शजरु. तो ये सब जब शुरू में अलिफ लाम आ जाए तो वो इसम इसम मारिफा होगा. इसम नकिरा की अलामत आखिर में नून तनवीन का आना. नून तनवीन हम किसे कहते हैं, जब किसी लफ्ज के ऊपर आखिर में दो जबर, दो जेर या दो पेश आए तो इसको नून तनवीन कहा जाता है. जैसे कलीमा तुन, बोलता के ऊपर एंड में दो पेश आ गई तो ये क्या है, एक कलमा, कोई कलमा या एक कलमा. और मैं आपको बताऊं कि जब ये नून तनवीन वाले इस्म होंगे तो उसका तर्जुमा हम ट्रांसलेशन के सेशंस में जो मैं आपको तर्जुमा दूंगी वो मैं ऐसे ही अल्फाज दूंगी, एक कलमा या कोई कलमा, शजरतन, एक दरख्त या कोई दरख्त, एनी ट्री, किताबुन, एक किताब या कोई किताब. अब अगर आप देखें तो अल किताब एक खास किताब है, वो इस्म मारफा है, और किताबुन कोई किताब है. जैसे कुरान के लिए सूरह बकरा के शुरू में आता है ज़ालिकल किताबु, तो वो ये खास किताब है जिसका अल्लाह तस्करा करता है. और किताबुन जब आएगा तो कोई किताब की शक्ल में उसका मतलब आ जाएगा. इसके बाद इस्म में ये पहचान करना कि ये मुजक्किर है या मुअन्नस है, उसकी भी कुछ अलामतें हैं. मुअन्नस की अलामतें
यहाँ पर जो तीन अलामतें हरूफ के हवाले से लिखी गई हैं कि अगर किसी इसम या लफ्ज के एंड में गोल ता आ जाए तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम मुअन्नस या फेमिनन तसव्वुर करते हैं, जैसे जन्नतिन या जन्नतुन या अल जन्ना, कलिमतन, शजरतन या शजरतिन या अल शजरा, ये सब क्या है, एंड में जब बोलता आ रही है तो वो लफ्ज क्या होगा, उसको हम मुअन्नस या फेमिनन कंसिडर करेंगे। अल मलाइकातु, फरिश्ते, गोल ता एंड में आ रही है। और अगर हम देखें कुरान भी आप पढ़ेंगे तो आप देखेंगी कि फरिश्तों को जो अरब के लोग थे वो मुअन्नस तस्लीम करते थे, क्योंकि अरबी जबान में जब एंड में गोल ता आ जाता है तो वो क्या होता है, मुअन्नस। इसी तरह अगर किसी लफ्ज के एंड में खड़ी जबर और फिर या एंड में आए तो वो भी मुअन्नस है। कुबरा, सुगरा, ये सब क्या है, ये मुअन्नस है लफ्ज। आखिर में अगर अलिफ मद्दा और हमजा आ जाए, मैं इनके लिए जो मुश्किल लफ्ज इस्तेमाल किए जाते हैं ग्रामर की किताबों में वो मैं आपके लिए इस्तेमाल नहीं कर रही, क्योंकि हमें बेसिकली इसको कॉन्सेप्ट उसका समझना है और रिकग्निशन करनी है। मुश्किल मुश्किल अल्फाज समझना ग्रामेटिकली हमारे लिए जरूरी नहीं है। सुगरा, सफाउन, सिफराउन, हम कुरान में पढ़ेंगे कि वो जब मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने पूछा था कि इसका अल्लाह से पूछ के बताओ कि इसका रंग क्या है, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया था सफ्रॉन फाकी लौनुह तसर्रु नाज़रीन, कि वो जर्द है, शोख जर्द रंग की है। तो सफ्रॉन क्या है, वो यह रंग जो है अरबी जबान में उसको मुअन्नस कंसिडर किया जाए। ये मुअन्नस और मुज़क्कर क्यों है, ये जब हम आगे चलेंगे तो फिर आपको इम्पोर्टेंट होगा और फिर हमें थोड़ी सी और ग्रामर समझने के लिए जरूरी होगा। इसी तरह यहाँ पर तो स्लाइड पर तो मौजूद नहीं है, लेकिन लिख लीजिए अपने नोट्स में कि ये जो स्लाइड्स हैं ये भी इंशाल्लाह आपको पीडीएफ की शक्ल में मिल जाएंगे, सो दैट आप अपने नोट्स पूरे कर लें। अब वो हमारे इंसानों के जो बॉडी पार्ट्स हैं, हर जिस्म के जो बॉडी पार्ट्स जो दो दो पेयर्स की शक्लों में है उनको भी मुअन्नस कहा जाता है। आंख आइनुन मुअन्नस है, कान उज़ुनुन दो हैं मुअन्नस है, हाथ यदुन दो हैं मुअन्नस है, पांव दो हैं, टांगे दो हैं, बाजू दो हैं, लेकिन दिल एक है, वो मुज़क्कर होगा। ठीक है, तो बॉडी पार्ट्स में जिस्म के अंदर या बाहर के आज़ा में से जो पेयर्स की शक्ल में है उनको अरबी जबान में मुअन्नस कहा जाता है। और एक और चीज जो ऐड कर लीजिए, जो सारी समावी हेवनली बॉडीज जो हैं, सूरज है, चांद है, सितारे हैं, हवाएं हैं, वल मुरसलात, अल्लाह हवाओं की कसम खाता है, तो वो क्या है, वो मुअन्नस है। तो ये जो हेवनली बॉडीज हैं और जो कायनात में अल्लाह की ये सारी तख्लीक है कायनात की चीजों की, इनको भी मुअन्नस अरबी में तसव्वुर किया जाता है। तो अगर दोहरा लें, जब लफ्ज के एंड में गोलता आए, खड़ी जबर छोटी या आए, अलिफ मद्दा हमजा आए, और या जिस्म के वो बॉडी पार्ट्स जो पेयर्स की शक्ल में है, और या कायनात की समावी चीजें जो हैं उनको भी अरबी जबान में मुअन्नस कहा जाता है। मुज़क्कर की अलामत क्या है कि जिस लफ्ज में मुअन्नस की अलामतें ना हो, मुज़क्कर की अपनी कोई अलामत नहीं है, मुज़क्कर की अपनी कोई साइन, कोई इलामत नहीं है, कोई उसकी करेक्टरिस्टिक और सिफात नहीं है, बस वो जिसमें मुअन्नस की इलामतें ना हो और वो इसम है, तो बस वो फिर क्या है, वो मुज़क्कर तस्लीम किया जाएगा। इसम की उसकी अदद, उसकी गिनती के हवाले से पहले हमने जिन्स के हवाले से किसमें देखी कि मुज़क्कर और मुअन्नस की पहचान क्या होगी, और फिर अब हम उसके अदद या गिनती के हवाले से देखेंगे कि इसम की गिनती के हवाले से क्या किस्में और उनकी क्या अलामतें, एंड हाउ वुड वी रिकग्नाइज। यहाँ पर मैं आपको अरबी का फर्क इंग्लिश और उर्दू से बता दूं। इंग्लिश में सिंगुलर और प्लूरल, उर्दू में वाहिद और जमा, लेकिन अरबी जबान के अंदर वाहिद सिंगुलर के लिए और प्लूरल जमा के लिए मौजूद है, लेकिन बीच में एक तस्निया दो का तसव्वुर भी मौजूद है। तो अरबी जबान में अदद के लिहाज से इसम की तीन हालतें हैं, वाहिद, तस्निया यानी दो, और जमा, दो से ज्यादा जितने भी होंगे वो जमा की अलामत में आएंगे। तो तस्निया की अलामतें क्या है, तस्निया की दो अलामतें, इसम में तस्निया की दो अलामतें क्या होंगी,
कि जब किसी इस्म के बिल्कुल आखिर में एंड में, जैसे हमने देखा था अल किताब, हमने देखा अल जन्ना या जन्नतुन, तो अगर उस इस्म के आखिर में अलिफ और नून जेर नी आनी लग जाए, या हमजा साकिन और नून जेर नी आईनी लग जाए, तो फिर वो इस्म तस्निया यानी दो चीजों की अलामत है। मसलन हमने देखा जन्नतुन वो एक बाग है, इस्म नकिरा है, अल जन्ना इस्म मारिफा है, लेकिन जन्ना के बाद अलिफ नून जेर नी का इजाफा जन्नतानी, इसका मतलब क्या होगा, आनी का इजाफा हुआ तो ये दो बाग बन जाएंगे, अलिमा एक कलिमा है, लेकिन जब कलिमा तानी तो दो कलमे बन जाएंगे, कलिमा तानी सकीला तानी, वो दो कलमे जो बहुत भारी हैं मीजान में, वो कौन से हैं, सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाह अजीम, तो ये कलीमतानी है, खफीफतानी है, हबीबतानी है, अल्लाह को महबूब है, मिजान अदल में हल्के हैं और जुबान पर बहुत, मिजान अदल में भारी और जबान में बहुत हल्के हैं, तो ये कलीमतानी दो कलमे। इसी तरह जब आखिर में या साकिन और नून आ जाए, आईनी के अल्फाज आएंगे, जन्नतैनी कलीमतैनी, दो बाग दो कलमे, ठीक है। ये इन दोनों में फर्क क्या है, कभी जन्नतानी बनेगा और कभी जन्नतैनी बनेगा, आपको फिलहाल सिर्फ ये समझना है कि इन दोनों का मतलब तस्निया है और इससे मतलब दो बाग है, क्यों कहीं तानी आता है और कहीं ऐनी आता है, ये इंशाल्लाह अगर हम ये समझ लेंगे तो ये आहिस्ता आहिस्ता जाके वो, मैं मुझे याद है जब मैं कुरान पढ़ रही थी तो मेरी उस्ताजा, मेरी शफीक उस्ताजा परज़ी अहमदी, जब हम उनसे बहुत ज्यादा सवाल करते थे तो वो कहा करती थी कि हलवा ठंडा करके खाएं, तो आपसे भी यही कहूंगी कि बस आज अभी फिलहाल इतना समझ लीजिए कि जन्नतानी और जन्नतैनी दोनों ये क्या है, ये दोनों तस्निया की अलामत है। अब कहां कौन सा आएगा ये मैं आज आपको नहीं समझाऊंगी, इंशाल्लाह आगे जाके इस पर भी बात करेंगे। आगे जमा की अलामत क्या है, ये तो आपने कुरान में बहुत जगह पढ़ा होगा, अब आप इसको ग्रामेटिकली एनालाइज करेंगे तो आपके लिए तर्जुमा रिलेट करना बहुत आसान हो जाएगा। अगर किसी इस्म के बाद एंड में वाउ साकिन और नून जबर ना यानी आवाज ऊना की आवाज आए, और यहाँ या साकिन और नून जबर ना यानी ईना की आवाज आए, तो फिर ये क्या होगा, ये भी जमा होगा। जैसे मुस्लिम, ये क्या है, मुस्लिम वाहिद है, लेकिन मुस्लिम की जमा मुस्लिमूना, और यहाँ मुस्लिम की जमा मुस्लिमीना, तो ये एक मुसलमान और बहुत से मुसलमान, मुस्लिम एक मुसलमान और मुस्लिमीना बहुत से मुसलमान, तो लिहाजा काफिर काफिरूना काफिरीना, फासिक फासिकूना फासिकीना। अब कहीं फासिकूना और कहीं फासिकीना ये मैं आज नहीं बताऊंगी। तो तस्निया जन्नतानी आनी की आवाज आएगी, जन्नतैनी तो उसका मतलब क्या होगा, वो दो बाग हो जाएंगे और दोनों में तस्निया की अलामत होगी, लेकिन जब ऊना और ईना होगा तो फिर उसमें जमा होगा। आप देखें आईनी और ईना में फर्क है, अगर हमजा साकिन और नूजेर नी है तो मुस्लिमैनी, वो दो मुसलमान है, लेकिन अगर मुस्लिमीना तो फिर वो ज्यादा मुसलमान मुसलमान है, मुस्लिमानी दो मुसलमान, मुस्लिमूना बहुत से मुसलमान, तो ये थोड़ा सा फर्क है जो हम दो तस्निया और जमा की अलामत में इस्म के लिए देखते हैं। इस्म के हवाले से बात करने के बाद मैं आपको अब हर सेशन में थोड़े थोड़े हरूफ जो फ्रीक्वेंटली कुरान में आते रहेंगे इनको आपको रटना है। जो मैंने आपको इस्म बताया, इस्म की किस्में बताई, इस्म की उसकी जिन्स के लिहाज से उसकी किस्में और उनकी पहचान बताई, और अदद के लिहाज से किस्में और पहचान बताई, वो तो आपको समझना है। और मैं ये भी आज कहती जाऊं कि आज आप सब ने कुरान के एक या दो रुकू निकाल के उसमें से इस्म नकिरा ढूंढने हैं, इस्म मारिफा ढूंढने हैं, और मुजक्कर और मुअन्नस की तशखीस करनी है। और फिर अगर आपका पास वक्त हो तो आप कुछ मेरा ख्याल है चौथा या तीसरा रुकू आप सूरह बकरा का ले लीजिएगा, उसमें तस्निया भी
और उसमें जमा भी जो है वो आपने उसकी पहचान कर ली। अच्छा जनाब, अब ये हरूफ आज मैं सिर्फ इसमें पहली वाली जो साइड है वो करेंगे। अरबी में अल्फाबेट्स, सिंपल जो हरूफ तहजी हैं, जब वो अकेले उनके ऊपर एराब आ जाते हैं तो उनके क्या मतलब है? ये कुरान में बहुत जगह आएगा, ये आपको रटना है। रटने का तरीका ये होगा कि आप जो मानी वाले वर्ड अल्फाज और मानी है, जैसे हम रटा करते थे बचपन में, बस इसको आपको रटना है। और ये मैं आपको तकरीबन 4 slides डिफरेंट हरूफ की दूंगी, जिसमें कंजंक्शंस हैं, प्रेपोजिशंस हैं, मुख्तलिफ किस्म के हरूफ होंगे, ताकि ये जब आप रट लेंगी ना तो फिर आपको अरबी की ट्रांसलेशन बहुत आसान होगी। आज मैं आपको सिर्फ एक लाइन दूंगी, अगले सेशन से पहले आपको इनको क्रैम अप करके रट लेना है, ताकि जहां ये लफ्ज आए आपको तर्जुमा ज़बान पे आ जाए। और इनका कोई हल नहीं है सिवाय इनको क्रैम अप करने के और रटने के। अलिफ ज़बरा क्या? अलिफ ज़बरा, आप साथ मेरे बोलेंगी क्योंकि लाइव सेशन नहीं है, रिकॉर्डिंग है, आप इसको बोलेंगी। अलिफ ज़बरा क्या? वॉट? बाज़ेर बी, यहाँ पे ज़ेर नहीं है लेकिन बाज़ेर बी, इसका मतलब है साथ, विद, बदले में, इन लीव ऑफ, जैसे हम कहते हैं ना बमा अहलो अयाल, तो मा का मतलब भी साथ है और बाज़ेर बी का मतलब भी साथ है। उर्दू में बड़ी अजीब सी बात करते हैं, साथ साथ अहलो अयाल के, तो बाज़ेर बी का मतलब जैसे हम पढ़ते हैं बिस्मिल्ला, साथ नाम अल्लाह के, तो बाज़ेर बी का मतलब है साथ या बदले में। ताज़बरता अरबी का तल्ला, कसम के लिए आता है, स्वेयर करने का तरीका। वाव ज़बर वा, इसके दो मतलब हैं, कसम जैसे अल्लाह कुरान में वल असर व ज़ैतून व तीन वल फजर व लयालिन अशरिन, ये सब क्या है? अल्लाह कसम खाता है। और वाओ का दूसरा मतलब और भी है, वाउलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और यही लोग फलाह पाने वाले हैं। तो वाओ ज़बर वा का मतलब एंड भी है और स्वेयर भी है, कसम और। फा ज़बर फा, यहाँ पर नुक्तों में कमी है, पस, यस नहीं है, पस। फा ज़बर फा का मतलब है पस, जैसे फा यकूलू, पस वो कहेंगे, दस नहीं होता जैसे इंग्लिश में, फा यकूलू, पस वो कहेंगे। सीन ज़बर सा अगर किसी लफ्ज के साथ शुरू में अटैच्ड है, जैसे सा यकूलू, दूसरे सिपारे का पहला लफ्ज, सा यकूलू सुफहाओ, सीन ज़बर सा का मतलब है अन करीब, नियर फ्यूचर, मुस्तकबिल करीब के लिए है कि इन नियर फ्यूचर वो ये कहेंगे। सीन ज़बर सा अन करीब। लामज़िर ली, इसका मतलब है लिए, वास्ते, फॉर, जैसे हम कहते हैं ना लिल्लाही, वास्ते अल्लाह के। काफ ज़बर का अगर किसी वर्ड के एंड में आए, ये मैं ज़मायर में प्रोनाउंस में भी आपको बताऊंगी, तो इसका मतलब होता है तू एक मुज़क्कर, किताबी का, तू एक मुज़क्कर की किताब। काफ़ज़र की का मतलब होगा तू एक मुअन्नस, किताबी की, तेरी एक मुअन्नस की किताब। काफ़ज़र का अगर वर्ड के शुरू में आ जाएगा, जैसे शजरा तिन से पहले का शजरा तिन आ जाएगा, तो उसका मतलब होगा तरह, मिसाल, मानिंद, लाइक। काफ़ज़र का अगर वर्ड से पहले अटैच्ड है उसके साथ, तो उसका मतलब होगा तरह, लाइक, मिसाल, मानिंद। तो बहरहाल आज आप ये वर्ड्स रिपीट करेंगी, मैं बोलती जाती हूँ, आपने इनको पहले अल्फाज मानी को पहले लफ्ज पढ़ना है, फिर मानी पढ़नी है, 5 दफा इनको ऐसे पढ़ना है, फिर हाथ रख के 10 दफा जबानी पढ़ना है, और इसको रिपीट करते रहना है अगले लेसन तक, सो दैट जहां ये वर्ड आए आपकी नोके जबान पर हो और आपको तर्जुमे में सहूलत हो। अगली लिस्ट इंशाल्लाह हम, जो लिस्ट का अगली लाइन है वो इंशाल्लाह हम अगले लेसन में करेंगे, और अगले लेसन में इंशाल्लाह मैं आपसे वर्ब्स और नाउंस की इंट्रोडक्शन करवाऊंगी कि वो कितने किस्मों के हैं, उनकी पहचान क्या है, उनकी अलामतें क्या है, उनके टेंसेस कौन से हैं, ताकि आपको उसकी ट्रांसलेशन में आसानी हो जाए। आपसे दरख्वास्त है कि इनको याद कीजिएगा एंड स्टे कनेक्टेड। अल्लाह सुभान व तआला हम सबका मुहाफिज भी हो, निगरान भी हो, और हम सबको दीन का फहम और इल्म, कुरान को समझ कर और उसके हरूफ की पहचान से अल्लाह सुभान व तआला हमें बेहतरीन शक्ल में अता फरमाए। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन।